लोग हमसे पूछते हैं हम भरोसा क्यों नहीं करते। दरअसल शुरुआत में सब हमसे ठीक से मिलते हैं, फिर वक्त आने पर अपना असली चेहरा दिखा जाते हैं। हमेशा साथ निभाने की बात कहते हैं और मौका देखकर ही हमें छोड़कर चले जाते हैं। हम हर बार यकीन करते हैं और हर बार टूट जाते हैं। इसलिए यार हम फिर से भरोसा करने से डरते हैं।